आज हम बात करेंगे एक ऐसी कहानी जिसने सबका दिल छीन लिया। किया जा रहा है कि इंडोटेक ने एक मासूम मंकी को बचाने के लिए बड़ी रकम खर्च की। इंसानियत का असली मतलब अब तक ताकत और पैसा किसी की मदद के काम। हमें भी सीख लेना चाहिए। अगर हम सक्षम हैं किसी कमजोर की मदद जरूर करें। किसी की दया और करुणा इंसान की मेहनत बनती है।